क्या आपके भी ईयर पॉप का साउंड करते हैं या हैवी हो जाते हैं जब भी आप फ्लाइट में ट्रैवल करते हैं? तो मैं आपको इसका आज कारण बताऊंगा कि आपकी फ्लाइट टेक ऑफ करती है तो बाहर के एनवायरनमेंट का प्रेशर सडनली चेंज होता है और आपके मिडल ईयर का प्रेशर उतनी जल्दी चेंज नहीं हो पाता, जिस वजह से आपको कान में पॉपिंग साउंड या हैवीनेस फील होता है। अब इसे ठीक कैसे करना है? तो इसे ठीक करना बहुत ईजी है। या तो आप अपने साथ एक च्युइंगम रखें, च्युइंगम चबाएंगे, या फिर स्वॉलोइंग करें, पानी की छोटी छोटी सिप लें। इन दोनों ही चीज़ से आपके मिडल ईयर का प्रेशर और बाहर का प्रेशर बिल्कुल बराबर हो जाएगा और आपको ऐसा फील आना बंद हो जाएगा। तो नेक्स्ट टाइम जब आप एयर ट्रैवल कर रहे हैं तो अपने साथ च्युइंगम जरूर रखें या स्वॉलोइंग को ट्राई करें।